तो गाइस ये एक पहला वीडियो है जिसका मतलब मैंने पूरा शूट कर लिया हूँ और तभी जाके इंट्रो शूट कर रहा हूँ। यानी कि ये जो बात हम बता रहे हैं अभी, जो BY-M1 माइक मैंने ख़रीदा है बोया की तरफ से, तो वही माइक से अभी बात कर रहा हूँ, उसका इंट्रो शूट कर रहा हूँ। लेकिन उसका जो शूट है अनबॉक्सिंग का वो ऑलरेडी मैंने कर चुका हूँ। तो अभी प्लीज़ इसका ऑडियो क्वालिटी देख के हमको पता है कि माइक अच्छा है या फिर नहीं। और मुझे जो पता है कि ये जो BY-M1 माइक है बोया की, बहुत ही अच्छा माइक है और हर एक मतलब नया यूट्यूबर की ये मतलब चाहिदा माइक है। और यहाँ पर ऑडियो क्वालिटी जो बहुत ही अच्छा आता है, ठीक है, वीडियो में, तो उसीलिए मैंने ये ख़रीदा हूँ। तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि ऑडियो क्वालिटी कैसा, और पूरे वीडियो को देखते रहिए कि कैसा है बोया की BY-M1 माइक। तो गाइस मैं हूँ पापन और वेलकम टू पापन सेकंड्स। पूरा वीडियो को देख के अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नहीं तो डिसलाइक कीजिए। तो प्लीज़ पूरे वीडियो को देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो है गाइस जो बात कर रहा था कि ये जो BY-M1 जो माइक है बोया की तरफ से, उसके जो अनबॉक्सिंग था यहाँ पर हम करेंगे। तो ये रहा उसका पैकेट, ये देख लीजिए तारा। यहाँ पर कुछ फीचर्स वगैरह, स्पेसिफिकेशन वगैरह लिखी हुई है। और ये जो यहाँ पर जो ये लोगो देख रहा है, यहाँ पर देख लीजिए, जो लोगो देख रहा है ना आप लोग, ये लोगो को ऐसे खिंचक के जो एक कोड है, उस कोड से आप इसका जेन्युइनिटी चेक कर सकते हैं। तो वो अगले वीडियो में हम दिखा देंगे, लेकिन आज सिर्फ इसका जो प्रोडक्ट है उसको रिव्यू करेंगे, ठीक है। पहले आपको यहाँ से एक खिंचक के मारना पड़ेगा, उनके बाद देखिए यहाँ से उठाना पड़ेगा, और ये जो है पैकेट ओपन हो चुका है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर प्रोडक्ट है अंदर। तो कोई एक लेदर की तरह बैग दिख रहा है यहाँ पर। तो शायद इस बैग के अंदर ही जो माइक है वो है। और यहाँ पर कुछ मैनुअल वगैरह है, तो देख लीजिए, मैनुअल बुक है बोया की तरफ से BY-M1 के लिए। और यहाँ पर जो वारंटी कार्ड है ये हमको बाद में चाहिए होगा, इसे भी हम रख देते हैं। यहाँ पर बहुत कुछ दे दी गई है पहले, यहाँ पर बहुत कुछ दे दी गई है। देखिए यहाँ पर देखिए बहुत कुछ है इस पैकेट के अंदर। जो बैटरी था मैंने सब कुछ सेटअप कर लिया है माइक के अंदर, और अभी हम आपको दिखाएंगे कि प्रोडक्ट का क्वालिटी कैसा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर बोया की जो लोगो है वो है, और ये जो प्रोडक्ट को सेफ रखने के लिए एक चीज़ दी गई है। और ये जो है और एक्स्ट्रा कनेक्टर, अगर आप इसी पिन का कोई ऑडियो रिकॉर्डर के साथ रिकॉर्ड करना चाहते हो तो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आइए हम आपको दिखाएंगे कि असली प्रोडक्ट, ये रहा असली प्रोडक्ट। इसका जो बैक की क्वालिटी है बहुत ही मुझे अच्छा लगा, क्योंकि इसका बैक की क्वालिटी को पहले देख लीजिए, ब्लैक कलर पे आता है, और यहाँ पर जो है बोया की तरफ से ब्रांडिंग और लोगो रहता है, ठीक है। और अब भी अब प्रोडक्ट को दिखाएंगे। तो देख लीजिए यहाँ पर जो प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पर। और ये जो क्लिप है, मैंने इसको खोल के लगाया था। तो यहाँ पर जो क्लिप है और ये वाला जो है ये पैकेट के अंदर रहता है, लेकिन मैंने खोल के सब कुछ इसके साथ लगा दिया था, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर मतलब कितना अच्छा जो है तार दी गई है, बहुत ही बड़ा तार। देखिए यहाँ पर आप वाइंस सब कुछ शूट कर सकते हो। तो अभी जो मैं बात कर रहा हूँ वो सिर्फ मेरा फ़ोन के माइक से। तो अभी इस कनेक्टर को मैंने फ़ोन के साथ कनेक्ट करता हूँ, उनके बाद देखते हैं कि ऑडियो का क्वालिटी क्या है, ठीक है। एकदम बेहतरीन क्वालिटी आता है इस माइक से। तो अभी मैं माइक से बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी जो ऑडियो चेक हो रहा है, तो प्लीज़ आप लोग कमेंट पे बताइए कि पहले अच्छा था या फिर माइक लेने के बाद अच्छा हुआ, ठीक है। तो ऐसा मतलब एकदम बेहतरीन प्रोडक्ट जो हर एक नया यूट्यूबर के लिए बहुत अच्छा हेल्प करने वाला है ये प्रोडक्ट। अगर आपको चाहिए तो अभी जाकर खरीद सकते हैं। और यहाँ पर जो वायर देख रहे हैं आप लोग, देखिए बहुत सारा वायर। आप अगर कोई वाइंस भी शूट कर रहा है तो बहुत अच्छे से शूट होगा। और ये है इसका कंडेंसर, इसका अंदर एक माइक इसका अंदर जो है एक बैटरी चला जाता है। और यहाँ पर देखिए एक स्विच जो स्मार्टफोन के लिए और कैमरा के लिए काम करता है, ठीक है। देखिए इसका अंदर एक स्विच है जो स्मार्टफोन और कैमरा के लिए काम करता है। तो मैंने यहाँ पर अब स्मार्टफोन पे कर रहा हूँ, तो स्मार्टफोन के साइड पे ये स्विच ऑन है, ठीक है। और इसके अंदर अगर बैटरी नहीं डालोगे तो कंप्यूटर या फिर कैमरा पे नहीं चलने वाला है। इसके अंदर मैंने बैटरी ऑलरेडी डाल चुका हूँ, जो आपको बता दिया पहले ही। तो अभी जो ऑडियो क्वालिटी है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और अगर आप नया यूट्यूबर हो तो प्लीज़, अगर आपके पास कुछ पैसा वैसा है तो जोड़ के अभी अमेजोन पे 680 रुपीज़ का चल रहा है, 680 रुपीज़ का, तो ले सकते हैं ये।
और फ्लिपकार्ट पे जो चल रहा है ये 849 का, बहुत ही हाई प्राइस है फ्लिपकार्ट पे। और इसके साथ जो है 1 ईयर का वारंटी आ जाता है। और इसका वायर का क्वालिटी देखिए, बहुत ही अच्छा वायर की क्वालिटी है, ठीक है। और ये वाला अभी भी मैंने टेस्ट नहीं किया कि कैसे साउंड क्वालिटी है, तो प्लीज़ आप लोग की कमेंट पे बता दीजिए। धन्यवाद। तो उम्मीद करता हूँ ये जो बोया BY M1 माइक का जो अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो था वो आपको अच्छा लगे। और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक कर दीजिए और कमेंट पे बता दीजिए कैसा लगा आज का वीडियो। और प्लीज़ ये जो वीडियो है आप आपकी जो नया यूट्यूबर दोस्त है उसके साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये जो अभी ऑफर पे चल रहा है अमेजन पे बहुत ही लो रेट पे और फ्लिपकार्ट पे जो है बहुत ही हाई रेट पे चल रहा है, ठीक है। तो अभी के लिए बाय बाय। और जो ये माइक से ही अभी से जो मेरा चैनल पे वीडियो आना शुरू हो जाएगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में रहिए। तो टेक केयर, बाय बाय।